नमस्कार साथियों, मैं वैद्य प्रदीप खोखर हसन से। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। खांसी चाहे सूखी गीली कैसी भी क्यों ना हो, या आपको जुखाम भी हो, तो जो ये आप मेरे हाथ में प्रोडक्ट देख रहे हो, मुल्तानी कंपनी का है। कुक्का सिरप बहुत ही मशहूर है और ये एक ब्रांड है जो कि नज़ला खांसी, गिल्ली खांसी, सूखी खांसी, हर खांसी में काम करता है। और इसमें देखो साथियों, इसमें तुलसी, वनपसा, कंटकारी, यष्टि मधु, पीपली, ये चीज़ें डली हुई हैं। और आप इसको किसी भी मेडिकल स्टोर से ले सकते हो। अगर आप इसको सुबह शाम यूज़ करते हो तो आपकी किसी भी प्रकार की खांसी हो, आपको उसमें आपको आराम मिलेगा। और इसकी अधिक